सब्सक्राइब कीजिए एमएम टेक्निकल चैनल को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए सबसे पहले। हेलो एवरीवन गाइज, स्वागत है एमएम टेक्निकल चैनल में। जो आज प्रोडक्ट आया है वो आया है वाइड रेंज की तरफ से। तो बल्ब ह्यूमिडिफायर मिनी एलईडी नाइट बल्ब। तो आज इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं और इसको देखने वाले हैं। तो ये जो बल्ब है ह्यूमिडिफायर, तो इसके अंदर पानी डलता है और इसमें ईतर भी डाल सकते हैं। आप अपने रूम में रख सकते हैं, जो ऑटोमेटिक पूरे घर में खुशबू आने लगेगी इधर से। इसमें जो भाप की तरह जो आपका ईतर है, पानी है, वो निकलने लगता है। तो गाइज, अभी तक अगर आप चैनल पर नए हो, इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि न्यू वीडियो की अपडेट मैं लाता रहता हूँ, वो आपको मिलती रहे सबसे पहले नए प्रोडक्ट की। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आरिफ मलिक, आप देख रहे हो एमएम टेक्निकल चैनल। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज, ह्यूमिडिफायर बल्ब का कुछ देखने को मिलता है हमें इस तरीके से बॉक्स। यहाँ पे छपे हैं ह्यूमिडी लाइट बल्ब। ये इसमें पानी डाल के कुछ इस तरीके से दिखते हैं। जब ये इसको ऑन करेंगे तो आप इस तरीके से आप नाइट में इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से यूज में कर सकते हो। जो नाइट बल्ब का काम करेगा ये ह्यूमिडी फायर बल्ब मिनी। तो इसका बॉक्स आता है कुछ इस तरीके से, और इसमें आते हैं ये 7 कलर के ये बल्ब आते हैं, 7 कलर के। ये देखिए, ये इस प्रकार से चलता है। अगर आप यहाँ पे इसमें पानी डाल के इसमें परफ्यूम अगर आप इसके अंदर डालते हो तो ये इस तरीके से ऊपर को भाप पहुँचाएगा और आपके रूम में, दुकान में, ऑफिस में ये ऑटोमेटिक खुशबू पूरे में कर देगा। इसके अंदर ये यहाँ पे पत्थर भी आते हैं और यहाँ पे दी हैं कुछ इसकी स्पेसिफिकेशन। तो स्पेसिफिकेशन इतनी खास नहीं है इसकी। तो देखिए, तो अभी देखते हैं हम इसके अंदर। तो अभी मैं दिखा देता हूँ आपको। एक हमारे पास पीस है ये ओपन। देखिए, ये कुछ इस तरीके से इसके अंदर जो इसके अंदर आते हैं ये पत्थर और फूल वगैरह प्लास्टिक के, तो वो डाले हैं इसके अंदर। तो अभी देखते हैं इसके अंदर हमको क्या क्या मिलता है देखने के लिए। तो इसके अंदर मिलता है पहले हमको ये केबल, जो इसको चार्जिंग में अटैच करके चार्जिंग में लगा के इसको चला पाएंगे किसी भी चार्जर में। सेम मोबाइल का चार्जर इसके अंदर दिया है, यूएसबी। और हमको मिलती हैं कुछ ये स्पेसिफिकेशन, इसका बुक्स, पेपर। आप इसमें से पढ़ के इसको यूज कर सकते हैं। तो और इसके अंदर कुछ नहीं मिलता है। देखते हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर जो आप ये डाल पाएंगे, इसके अंदर ये पत्थर मिलते हैं कलर के, जो इसकी जो लाइट आएगा तो बहुत ही ये चमकेंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। और इसमें ये प्लास्टिक का आता है खजूर। यहाँ पे ज़्यादातर खजूर चलता है दुबई में, तो ये खजूर का इसमें फ्लो दिया है। तो इसमें आता है ये कुछ वाइट कलर का इस तरीके से बल्ब का मॉडल है, और ये कांच का नहीं है, ये प्लास्टिक का है। यहाँ पे दिया है इसका ये चार्जर, और यहाँ पे दिया है इसको ऑन कर पाएंगे, ऑफ कर पाएंगे। और यहाँ से जो इसके अंदर पानी डालेंगे और जो भी इसके अंदर आप फ्लोवर डालते हैं या ईतर डालते हैं, जो भी आप इसके डालेंगे तो यहाँ से भाप बनकर वो निकलता रहेगा और खुशबू ऑटोमेटिक आएगी। और इसको रख पाएंगे इस एंगल से, सीधे एंगल से भी इसको रख सकते हैं, और इसका दूसरा एंगल भी है जो इस तरीके से इसको रख पाएंगे, जो अभी दिखाते हैं। ये इस तरीके से इसको रख पाएंगे।
यहाँ पे इसमें पानी आप फुल कर सकते हैं, आधा कर सकते हैं, कितना भी इसमें डाल सकते हैं। जब ये चालू होएगा तो पानी ऑटोमेटिक भाप बनकर ऊपर आता रहेगा। इस प्रकार से दिखेगा। कुछ पानी आप इसमें डाल के तो ये इस प्रकार से दिखेगा। तो अभी देखते हैं इसको चला के कि ये कैसे ओपन होता है और ये कैसे इसके अंदर यहाँ से पानी की भाप बन के ऊपर जाती है। तो गाइज अभी देखते हैं इसको ओपन करके कि हम इसके अंदर कैसे इसको ओपन करके इसके अंदर हम फिल कर सकते हैं पानी। और जो ये दिए हैं इसके, ये प्लास्टिक के पत्थर दिए हैं, तो ये यहाँ से ओपन होएगा। ये इसमें बस कुछ भी नहीं है, इसके अंदर आप ये डाल सकते हैं। बहुत ही ईजिली आप इसके अंदर इसके में डाल के, पानी डाल के, परफ्यूम डाल के अपनी गाड़ी में, रूम में, कहीं पर भी इसको रख सकते हैं। और इसका चार्जर यहाँ है, इसको चार्जर यहाँ पे अटैच कर सकते हैं इस प्रकार से। तो इसमें दूसरा भी मॉडल आता है गाइस, जो इसमें आता है ये छोटा वाला, जो यहाँ पे इसमें परफ्यूम, पानी वगैरह डाल सकते हैं, मगर इसके अंदर पत्थर नहीं है, ये सिंपल ही है। परफ्यूम वगैरह आप पानी डाल सकते हैं। तो ये जो भाप बनाता है वो यहाँ से निकलता है इसका भाप। तो ये जो है इसका ये बटन है और यहाँ पे दिया है इसका चार्ज छोटा सा। तो इसको एक बार में जैसे ओपन करेंगे तो ये इसका इस प्रकार से निकलने लगेगा। देखिए, ये इसकी भाप निकल रही है। आप इसमें परफ्यूम डालेंगे तो ऑटोमेटिक पूरे रूम में परफ्यूम की खुशबू हो जाएगी। तो गाइज ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा आप कमेंट में बताइए। अगर जो भी प्रोडक्ट की आप अनबॉक्सिंग चाहते हैं तो वो हमें कमेंट में बता सकते हैं, तो हम उसकी अनबॉक्सिंग आपके लिए लाते रहेंगे। तो गाइज अभी तक अगर आप चैनल पे नए हैं, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि दुबई की नई प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग में लाता रहता हूँ। तो गाइज अगर इस प्रोडक्ट को आप परचेस करना चाहते हैं, आप यूएई में हैं, तो डिलीवरी ऑल यूएई में अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में जाके आप नंबर है, वहाँ से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो गाइज बस फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय बाय, नमस्कार।